फाइनली हम पहुंच गए तुमपली नदी। सीरियसली गाइस, इस नदी का इतना बुरा हाल था कि पूछो ही मत। और पुलिस वाले सबको पीछे ढकेल रहे थे। पानी बहुत प्रेशर से आ रहा है और जंगलों में से बड़े बड़े झाड़ा मार लेते आ रहे हैं। सब लोग खड़े कर वेट कर रहे हैं पानी के रुकने का। और ये सब लोग पानी रुकने की आस में खड़े हुए हैं। अब ये पानी तो शाम तक नहीं रुकेगा। यहाँ रुक के पाँव दर्द करने से अच्छा हम निकले घर की तरफ। वीडियो पसंद आया तो लाइक करो। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।